Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. हाय गाइस, आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ सिस्का का हेयर ड्रायर। इसका मॉडल नंबर है HD1610। ये मैंने अमेज़ॉन से 780 रुपये में लिया था। ये मैं सेकंड टाइम परचेज़ कर रहा हूँ। फर्स्ट टाइम मैंने अपने फ्रेंड को गिफ्ट किया था। मुझे इसका जो हेयर फ्लो था काफ़ी अच्छा लगा मेरे क्लिप से हेयर ड्रायर के कंपैरिजन में। इसे मैंने दोबारा खरीदा अपने लिए। मैं सोचा एक अनबॉक्स करूँ। जो है क्राफ्टेड इन कोरिया है। देखिए इम्पोर्टेंट है, मार्केटिंग भाई है। सिस्का LED लाइट प्राइवेट लिमिटेड है। लिखा हूँ। चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। निकाल लेते हैं इसको। यूज़र गाइड है, लिखा हुआ है बिफोर यूज़ हाउ टू यूज़, कॉन्स्टेंट, टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, क्लीनिंग वगैरह वगैरह। गारंटी एंड सर्विस की डिटेल है। चलिए हेयर ड्रायर देख लेते हैं। इसका वारंटी कार्ड है 2 ईयर्स की इसकी वारंटी है। देखिए हेयर ड्रायर काफ़ी अच्छा है देखने में। लिखा है 12 स्पीड पैकिंग, फोल्डेबल हैंडल, डिटैचेबल नोजल है, ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन। तो इसके हैंडल खोल लेते हैं। ये फोल्डेबल हैंडल है। इसमें बेसिकली 3 सेटिंग है। जो फर्स्ट नंबर फ्लावर बना है उसकी फर्स्ट सेटिंग है, और नंबर 1 लिखा है वो सेकंड सेटिंग है, नंबर 2 लिखा है उसकी सेकंड सेटिंग है। नंबर फ्लावर जिसका बना हुआ है वो उसमें कूल एयर आती है और एयर फ्लो काफ़ी हाई होता है। और इसमें नंबर 1 लिखा है उसमें एयर फ्लो कम होता है लेकिन हीटिंग हाई होती है। और नंबर 2 जिसमें लिखा है वो उसमें एयर फ्लो काफ़ी हाई होता है और हीटिंग भी काफ़ी हाई होती है। इसके वायर को खोल लेते हैं। ये वायर की जो लेंथ है तकरीबन 2 मीटर है ऑलमोस्ट। फिर इसे कनेक्ट कर देते हैं। इसे ऑन करके लगा दें इसको। काफ़ी अच्छा है इसको अच्छा। कम है, काफ़ी ज़्यादा हीट है। थर्ड वाले में हीट दिखाई है और फ्लो दिखाई है। तो गाइस अभी तक के लिए इतना ही। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। थैंक यू गाइस।